हेलो गाइस, ये हमारा बंक प्लेस है। हम यहाँ पे बंक मारते हैं पीछे, ये देखिए। और आज गाइस देखिए कितने ज़ोरों की बारिश हो रही है। ये बारिश इसलिए हो रही है क्योंकि आप हमें लाइक नहीं कर रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, इसलिए बादल बरस रहे हैं आज। ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, ये पानी की बूंदे तुझे ही तो ढूंढे। ये गाइस यहाँ पे देखिए, हेल्प प्लेस। यहाँ पे लड़की और लड़का गोल मारने आ सकते हैं। हमारे कॉलेज में ये सुविधाएं हैं। और इसके नीचे लिफ्ट लिफ्ट बनाई थी और आज तक ये लिफ्ट बनी नहीं है गाइस। इसमें से रात को भूतों की आवाज़ आती है गाइस, देखिए कई सालों से बंद पड़ा है ये। हेलो, देखो आवाज़ गूंज रही, देखो गाइस। तभी से हम भूतिया वो कहते हैं। यहाँ ताला लगा पड़ा है, इसके अंदर का मैं आपको दिखा नहीं सकता। जहाँ तक कैप्चर होगा ये देखिए गाइस, इसके अंदर चुड़ैल